नमस्कार, संजीवनी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ गीतांजलि। आजकल मौसम बदल रहा है। मौसम बदलने के साथ साथ लोगों को सर्दी खांसी की समस्याएं हो जाती हैं। लोग छोटी छोटी बीमारियों से बचने के लिए महंगी दवाइयां लेते हैं, लेकिन इससे कोई खास फायदा नहीं होता है। तो बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि आज संजीवनी में डॉक्टर साहब बताने वाले हैं आपकी रसोई में मौजूद कुछ ऐसी चीजों के बारे में जिन्हें आजमा कर आप सर्दी जुकाम से तुरंत राहत पा सकते हैं। तो रोज की तरह आज भी हमारे साथ मौजूद हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। थैंक यू वेरी मच। बंद नाक से है परेशान, सांस लेने में होती है दिक्कत, सिर में रहता है दर्द, गले में रहती है खराश, नाक से निकलता है पानी। आप कहीं कोल्ड के शिकार तो नहीं? डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल तो ये है कि वैसे तो सर्दी खांसी कोई बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन जब भी हो जाती है तो परेशानी खड़ी कर देती है जी। तो सबसे पहले हमें ये बताइए कि हाउ डज कॉमन कोल्ड स्टार्ट? देखिए, कॉमन कोल्ड जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि ठंड लगने से, कोई भी चीज आपने ठंडी खाई, कुछ लोग ठंडे चीज के संपर्क में आने से, गीला होने से, या फिर जो कॉमन आजकल एक बड़ी चीज जिसको कि एलर्जी बोल दिया जाता है, कुछ लोगों को डस्ट से, स्मोक से, किसी पर्टिकुलर स्मेल से, पेंट से, केमिकल्स की स्मेल से, उनको एकदम से ये चीज ट्रिगर होती है। यहाँ तक देखा है मैंने कुछ लोगों को जो कुत्ता, बिल्ली, कारपेट या कुछ वुलन क्लोथ्स, उसके कारण भी शुरू हो जाती है। और होता क्या है इससे कि जो हमारी नाक के अंदर की तो त्वचा है, जो परत जिसको नेजल मेम्ब्रेन, म्यूकस मेम्ब्रेन उसको बोलते हैं, या उसके आगे गले की, जहां हमारा सांस ही जाता है, कोई भी पार्टिकल बाहर का जो वहां जाकर के जब उसको टच करता है तो उसमें एक प्रकार की इरिटेशन शुरू हो जाती है। और जब इरिटेशन शुरू हो जाती है तो फिर आपको मालूम है क्या होता है, छींके आना, नाक से पानी बहना, कभी नाक में खुजली होना, ये तमाम बहुत खतरनाक से लक्षण होते हैं। आदमी दुखी हो जाता है और यही मैं मानता हूँ कि इस तरह से ये स्टार्ट होता है। और स्टार्ट तो होता है, लेकिन इसको एंड कैसे करना है, इसका अंत कैसे हो, ये आज आपको बताएंगे। और अंत करने के लिए हमेशा हम आपको बार बार यही चीज समझाते हैं कि रूट कॉज पर जाइए, वात पित्त कफ में जाइए, अपने जो है शरीर को अच्छी तरह से समझ करके और उसका प्रॉपर उपचार करना है। और उपचार से हमारा मतलब आयुर्वेदिक उपचार। बाकी तो आपने सब बहुत करा लिया है, उससे कुछ आपको होता नहीं है। जब तक दवाई खाते हैं आपके लक्षण दबे रहते हैं, जब दवाई छोड़ देते हैं फिर प्रॉब्लम आ जाती है। तो अब थोड़ा सा अब समय आ गया है कि अब आयुर्वेद को समझें, आप आयुर्वेद के अंदर एक कदम रखें, तो आप देखेंगे कि कितनी अच्छी अच्छी चीजें हमारे पास हैं। और कुछ चीजें आज आपके साथ शेयर करेंगे, ये तो आप आज से शुरू कर सकते हैं। इन एडिशन हमारी टीम ऑफ डॉक्टर्स हैं, हमारी क्लिनिक्स हैं, हमारे सभी तमाम वेबसाइट, हमारी मैगजीन, फेसबुक, सबका एक ही गोल है कि किस तरह से आप तक हम जो है आयुर्वेदिक नॉलेज को अधिक से अधिक पहुंचाएं, और कोई भी आपकी समस्या हो उसका हम उचित आपको उपाय बताएं, आपको उसका उचित उपचार बताएं। वैसे कोल्ड के सिम्टम्स को तो सभी जानते ही होंगे, लेकिन बदलते मौसम में आप इससे बचे रहें, इसके लिए कुछ खास लक्षणों को जानना जरूरी होता है। तो डॉक्टर साहब बताएं उन खास लक्षणों के बारे में। जी देखिए, कोल्ड में जो खास लक्षण आपको देखने को मिलेंगे, सबसे पहले नाक में कुछ हल्का सा कुछ एक्टिविटी शुरू होती है। आपने देखा होगा, छींकें आती हैं, नाक से पानी आता है थोड़ा सा। फिर और ज्यादा एक दो दिन अगर हम उसको नोटिस ना करें तो गले में कुछ चला जाता है, फिर गले में खराश शुरू हो जाएगी, गले में कई बार दर्द शुरू हो जाता है, आगे चल करके थोड़ा खांसी आनी शुरू हो जाएगी गले की वजह से। खांसी के साथ साथ बलगम कभी आ जाता है, और ये बलगम कभी नीचे गिरने लगता है, तो फिर आपको थोड़ा सा सांस लेने में तकलीफ, या फिर जो है अस्थमा टाइप के लक्षण भी कई लोगों को हो जाते हैं। और फिर भी हम इसको नजरअंदाज करते जाते हैं, तो देन बॉडी में एक इसके साथ कोल्ड के साथ साथ फीवर, हेडेक, बॉडी एक, ये लक्षण भी देखने को मिलते हैं। तो ये लक्षण यदि आप इनसे दुखी हो चुके हैं और इनसे पीड़ित आप हैं, तो इसका समाधान आपको आयुर्वेद में मिलेगा। और आयुर्वेद में जब हम समाधान की बात करते हैं तो हम एक ही बात करते हैं कि समाधान हमेशा जो है आयुर्वेदिक चिकित्सक से आपको पर्सनल एक कंसल्टेशन करने के बाद जो आपका एक पर्सनलाइज कस्टमाइज्ड फार्मूला वो बना के देंगे, वो आपको
नियमित रूप से सेवन करना पड़ता है और उसी से आपके रोग में इम्प्रूवमेंट आएगा, आपका रोग जो है ठीक होगा। वैसे डॉक्टर साहब, अक्सर जो होता है कोल्ड में इन्फेक्शन की वजह से बहुत कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती हैं, तो जरा इनके बारे में बताइए। बिल्कुल हो जाते हैं। कोल्ड जब आपको ठीक नहीं हो रहा होता है या आप उसको दवाई लेके केवल सप्रेस करते हैं तो लॉन्ग रन में जाकर के कई बीमारियां ऐसी होती हैं जो काफी जो है उनको हम ये कहते हैं कि फिर वो क्रॉनिक कंडीशन या इनक्योरेबल स्टेट में भी चली जाती है। जैसे आपने अक्सर सुना होगा कि साइनोसाइटिस या साइनस में इन्फेक्शन हो जाता है, जो हमारे साइनसेस होते हैं उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, या इन्फ्लेमेशन। आपने एक शब्द सुना होगा, डॉक्टर कहेंगे ब्रोंकाइटिस हो गया है, लेरिंजाइटिस हो गया है, फेरेंजाइटिस हो गया, जितने भी आइटिस हैं ये सब कहीं ना कहीं इन्फ्लेमेशन का संकेत करते हैं। टॉन्सिलाइटिस, अगेन टॉन्सिल्स का सूजना जो है वो एक प्रॉब्लम हो जाती है। सोर थ्रोट हो जाता है। कॉम्प्लिकेशंस की बात करें तो आगे चल के लोगों को ब्रोंकियल प्रॉब्लम्स यानी कि सांस की तकलीफ, अस्थमा की प्रॉब्लम या फिर ब्रोंकियल एलर्जी आपको हो जाती है। तो काफी सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं। लॉन्ग रन में जाकर के निमोनिया कई लोगों को बन जाता है, क्योंकि इन्फेक्शन है, अंदर चला जाएगा तो लंग्स में फिर अटैक करता है, निमोनिया होकर के, और फिर उसके साथ फीवर का भी हमने बहुत सारे पेशेंट्स में देखा है कि उनको बुखार की तकलीफ भी होने लगती है। डॉक्टर साहब, वैसे हमने अक्सर देखा है कि सर्दी खांसी जुकाम को तो लोग जो है नजरअंदाज कर देते हैं जी, लेकिन वो कब खतरनाक हो जाता है? और अगर नवजात शिशु की बात करें तो अगर उन्हें जुकाम या खांसी हो जाता है तो हमें डॉक्टर से कब बात करनी चाहिए? देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा, क्योंकि आमतौर पर लोग कोल्ड वोल्ड होता है तो उसको नजरअंदाज करते हैं और वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है। तो एक तो जब आपका रोग जो है वो ठीक नहीं हो रहा है, चाहे आप कुछ उपचार भी कर रहे हैं, तो उसमें सीरियसली आपको सोचना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये होती है कि अगर उपचार करते करते भी लक्षण आपके बढ़ते जा रहे हैं, दैट मीन्स समथिंग इज रॉन्ग, या तो आप प्रॉपर उपचार नहीं कर रहे हैं, आप कारण नहीं समझे हैं उसका। और विशेष तौर पर लक्षणों की अगर बात करें तो अगर आपको सांस की तकलीफ हो रही है, खांसी बहुत ज्यादा होती है, पूरा खांसते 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 आपका पेट भी दुखने लगता है, साथ में फीवर है या कुछ और कॉम्प्लिकेशंस इस तरह के हैं जो कि नॉर्मली कोल्ड में नहीं मिलते हैं देखने को, तो फिर आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और छोटे बच्चों की आपने बात की है, तो छोटे बच्चों में तो हमें थोड़ा एक्स्ट्रा केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी बहुत कमजोर होती है। हाँ, लेकिन फिर भी इतना पैनिक भी नहीं होना, इतना डरना भी नहीं चाहिए कि थोड़ा कुछ हुआ तुरंत जो है उसको केमिकल मेडिसिन में ले जाएं। लेकिन अगर थोड़ा एक्स्ट्रा केयरफुल रहेंगे तो बहुत कुछ आप जो है कर सकते हैं बच्चे के लिए। बच्चे में हल्का सा मान लो नाक उसकी बहनी शुरू हुई तो अदरक का रस निकाल के शहद मिला के दीजिए, कैप लगाइए, उसको सॉक्स पहनाइए, थोड़ा ठंडी से, हवा से, पंखे से, कूलर से दूर रखने की कोशिश करिए। कुछ चीजें उसको जो है आप, अगर बच्चा अभी कुछ लिक्विड्स लेता है तो गर्म चीज, कुछ सूप टाइप का, सब्जी का पतला सा दाल का पानी, उसमें थोड़ी अदरक, थोड़ा सा कुछ और इसमें गर्म चीज, कुछ अजवाइन वगैरह डाल करके वो पिलाने से भी उसको काफी रिलीफ मिल जाता है। बहुत ज्यादा कोई घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि अगर ये सब करते करते भी और प्रॉपर केयर रहते हुए भी आप देख रहे हैं कि बच्चे की प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो डेफिनेटली जो है डॉक्टर के पास आपको एकदम संपर्क करना चाहिए। तो हम आपको एक चीज तो ये बार बार बताते हैं कि कोई भी रोग हो जाए, छोटा सा रोग हो, हल्का सा कोल्ड हो, डॉक्टर से तो संपर्क करना ही चाहिए। अपने आप डॉक्टर नहीं बनना चाहिए आपको। ना ही आयुर्वेद में हम कभी सलाह देते हैं कि ओवर द काउंटर आप कोई दवाई खरीद के अपना इलाज करें। इलाज के लिए यू शुड ऑलवेज कॉन्टेक्ट एन आयुर्वेदिक डॉक्टर। और आपके लिए एक ऐसी अच्छी सर्विस हमने शुरू की है कि घर बैठे आयुर्वेदिक डॉक्टर से आप बात कर सकते हैं, कहीं पर भी आप हो। हमारे जो सेहत का नंबर आपके पास होता है उसको डायल करें और अपना नंबर लिखवा दें, हमारे डॉक्टर से आपसे बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, कोल्ड और फ्लू क्या ये एक ही चीज है या दो अलग अलग चीजें, और पहचाने कैसे कि कोल्ड हुआ है या फ्लू हुआ है? नहीं, दोनों अलग अलग चीजें हैं। लक्षण कुछ मिलते जुलते होते हैं। कोल्ड तो नॉर्मल आपको जैसे ठंड लग जाती है, जुकाम हो जाता है, उसको कोल्ड बोल देते हैं। कॉमन कोल्ड इसलिए इसको कहते हैं कि इट्स वेरी कॉमन। और इसमें आमतौर पर लक्षण यही होते हैं कि थोड़ी छींकें आएंगी, बहुत ज्यादा छींकें कई बार नहीं आती, थोड़ी बीच बीच में छींकें आ गई, कभी नाक से पानी आ गया, या फिर जो है कुछ थोड़ा सा हल्का सा शरीर में दुखन जैसे हरारत टाइप की आपको लगती है। लेकिन जो फ्लू या इन्फ्लुएंजा जिसको कहते हैं वो एक स्पेशल डिजीज है, तो उसमें भी इस तरह के लक्षण आपको मिलते हैं, लेकिन थोड़ा सा सीवियर या थोड़े से और उग्र लक्षण इसमें होते हैं। छींकें बहुत ज्यादा आती हैं, कई बार पानी नाक से दिन भर टपकता रहता है, या कभी कभी नाक बंद हो जाता है, गले में बहुत तेज दर्द होता है, और फीवर जो इसमें होता है, प्रॉपर बुखार होता है, हाई फीवर हो जाता है। तो ये थोड़ा सा इसमें डिफरेंशिएशन है। और
इलाज जब हम करते हैं तो इलाज में हम आपको हमेशा समझाते हैं कि कारण को समझ करके ही उसका उपचार करना चाहिए। और अब बारी है आज की संजीवनी की, जिसमें डॉक्टर चौहान से जानेंगे 5 ऐसी होम मेड आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जिनकी मदद से आप सर्दी जुकाम से चंद घंटों में निजात पा सकते हैं। डॉक्टर साहब, क्या है वो रेमेडीज? देखिए, जैसा मैंने कहा कि इनिशियल स्टेज में अगर कोई कोल्ड वोल्ड आपको हुआ तो आप घर में अगर सौंठ भी आपके है ना, सूखी हुई अदरक का चूर्ण जो है, तो उसको सुबह शाम आधा आधा चम्मच शहद में मिला के चाटिए, बहुत फर्क पड़ता है। लेकिन साथ में ध्यान रखना है कि ठंडा पानी नहीं पीना है, कोई चिकनी चीजें नहीं खानी है, या कोई वैसी तली चीजें, मिठाइयाँ वगैरह, इसका सेवन नहीं करना है। या फिर ताजा अदरक ले लीजिए, अदरक का रस निकालो निचोड़ के 1 चम्मच, उसमें 1 चम्मच शहद मिला करके हल्का सा गुनगुने पानी में घोल करके उसको पी लीजिए। दैट इज ऑल्सो, या ऐसे डायरेक्ट भी पी सकते हैं, उससे भी फर्क पड़ता है। या फिर ताजा अदरक 1 चम्मच, धनिया 1 चम्मच, 1 कप पानी में डाल करके अच्छी तरह बॉईल कर लो उसको। जब अच्छी खूब उबल जाए, छान करके थोड़ा शहद मिला करके पिए। इमीडिएटली आपके बॉडी में एनर्जी भी आती है, जो सिर में भारीपन या कोल्ड की वजह से कई बार सुस्ती बनी रहती है, वो ठीक होती है। अगर फीवर का कहीं आपको थोड़ा बहुत दिख रहा है, हरारत बॉडी में लग रही है, तो 4-5 तुलसी के पत्ते, 2-3 लौंग, 2-3 काली मिर्च, थोड़ी सी अदरक उबाल करके अच्छी तरह से काढ़ा टाइप बनाओ उसको, और उसको गरम गरम पी लीजिए। इसमें भी चाहे तो थोड़ा शहद आप मिला सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स अगर बॉडी में थोड़ा दुखन है, ज्यादा कुछ ठंड भी लग रही है, तो 1 कप दूध, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालें उबाल करके, हल्दी, थोड़ा दालचीनी उसमें डाल सकते हैं। इसको जो है गरम गरम रात को पिए। और सूखी खांसी में भी दूध में को घी में छोंक करके देते हैं, 1 चम्मच घी गरम करके, जब वो गर्म हो जाता है ऊपर से दूध डाल करके गरम गरम पी करके आप सो जाएं, तो ये काफी फायदा होता है इससे। लेकिन जैसा मैं कहता हूं आपको कि ये नुस्खे जो हम आपको बताते हैं, ये केवल आपको एक आयुर्वेद की आदत डालने के लिए, रोग यदि प्रॉपर आपको है, और रोग चाहे एक्यूट है, अभी शुरू हुआ, या पुराना है, तो उसके लिए आयुर्वेदिक उपचार, हर रोग का आयुर्वेद में वर्णन है, उसका जो है क्या कारण है, उसका क्या जो है रूप है, उसके जो सिम्टम्स हैं, क्या उसके प्री सिम्टम्स हैं, पैथोजेनेसिस के बारे में बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन है, प्लस उसकी चिकित्सा, पूरा चिकित्सा सूत्र कैसे है, डाइट क्या खानी चाहिए, एवरीथिंग इज डिस्क्राइब्ड। इट्स ए कंप्लीट मेडिकल सिस्टम। तो उसमें आप जब आते हैं आयुर्वेद में, तो आपका प्रॉपर उसका इलाज किया जाता है रोगों का, और उस इलाज के माध्यम से आपके जो रूट कॉज को नष्ट किया जाता है। डॉक्टर साहब, कोल्ड की रोकथाम के लिए हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, और अगर कोल्ड हो जाता है तो उस टाइम पे खान पान में क्या बदलाव करने चाहिए? देखिए, सावधानी तो यही करनी चाहिए कि जब कोल्ड का सीजन चल रहा है, चाहे वो ठंड का मौसम है, बरसात का मौसम है, तो ठंड से बचना चाहिए। बहुत ज्यादा ठंडा एसी, एयर, या आपका कूलर, पंखे की हवा, ठंडी चीज का सेवन करना, आइसक्रीम का सेवन करना, ये जो कोल्ड के संपर्क से, बारिश में भीगना, ऐसी चीजों से बचना चाहिए। और खान पान में विशेष रूप से हमें जो है चिकनाई वाली चीजें, जिसको हम डीप फ्राइड बोलते हैं, या जो बहुत ज्यादा मिल्क प्रोडक्ट्स का सेवन, दही, पनीर, इसका सेवन नहीं करना चाहिए। या फिर जो है मिठाइयों का सेवन भी हमें अधिक नहीं करना चाहिए। ऑफ कोर्स ठंडी चीजों का सेवन तो नहीं करना चाहिए, ठंडा पानी हो चाहे आइसक्रीम हो, ये तमाम जो भोजन है ये कोल्ड को और ज्यादा बढ़ा देते हैं, सो इनसे बचना चाहिए। एक कॉलर है हमारे साथ जुड़ गए हैं, राकेश हैं छत्तीसगढ़ से। राकेश, अपना सवाल पूछिए। डॉक्टर, मेरी मम्मी के ना जोड़ों में बहुत दर्द रहता है, जॉइंट पेन बहुत ज्यादा होता है, ज्यादातर घुटनों में बहुत दर्द रहता है। अच्छा। हाँ जी, और बेंड भी नहीं होते हैं, उनके घुटने मुड़ते भी नहीं है, उनको बैठने और उठने में बड़ी परेशानी होती है। क्या कर सकता हूँ मैं इसके लिए? देखिए, ये जो प्रॉब्लम होती है खासतौर से ओल्ड एज में, जब जोड़ों में, कई बार डॉक्टर भी बताते हैं आपको कि ग्रीस खत्म हो गया, उसमें लुब्रिकेशन खत्म होता है, तो एक तो मैं उन लोगों से निवेदन करूंगा जो अभी 40 के ऊपर हो चुके हैं। वैसे तो हम हमेशा कहते हैं कि तिल के तेल की मालिश करनी चाहिए, तो नियमित रूप से अगर आप तेल लगाएंगे जोड़ों में, पूरे शरीर में, तो लुब्रिकेशन आपके जोड़ों में आता रहेगा। दूसरी चीज जो है, जैसे कि आपने माताजी के बारे में पूछा है, जिनको ऑलरेडी प्रॉब्लम है, वो लोग भी गरम करके, तिल का तेल हल्का सा गरम करके, और चाहे तो उसमें थोड़ा अदरक, लहसुन और अजवाइन डाल के पका लीजिए। वो तेल बहुत अच्छा फायदा करता है। हमने यहाँ तो जीवा में एक तेल भी स्पेशल बनाया है दर्द के लिए, पेन काम ऑयल उसको बोलते हैं, वो भी आपको मिलता है आजकल, आप स्टोर्स में भी मिलने लगा है। और एक पोटली भी बनाई है स्पेशली हमने, उसको पोटली को भी गर्म तेल में करके मालिश करने से रिलीफ मिलता है। लेकिन हम आपको एक चीज हमेशा बताते हैं कि अगर रोग को जड़ से खत्म करना है
तो उसमें इंटरनली हमको चिकित्सा करनी पड़ती है, आयुर्वेदिक मेडिसिन लेनी पड़ती है और उस मेडिसिन को लेने से पहले आपको आयुर्वेदिक चिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए, उनसे एक कंसल्टेशन आपको करनी चाहिए। एक कॉलर यहाँ हमारे साथ जुड़ गए हैं, मनीष है फरीदाबाद से। जी मनीष, अपना सवाल पूछिए। जी डॉक्टर साहब, मेरे ना माइंड रिलैक्स के लिए पंचकर्मा करवाना है तो जी, बहुत अच्छा विचार है आपका माइंड रिलैक्स के लिए भी। और पंचकर्म से न केवल माइंड रिलैक्स होता है, हमारे शरीर का शोधन भी होता है। हमारे शरीर में जो टॉक्सिन्स जो जमा हो रखे हैं और खास तौर से वो टॉक्सिन्स जो बहुत डीप रूटेड हैं, ऐसी जगह पर हैं जहाँ के उनको निकलना बहुत मुश्किल होता है, या हमारी चैनल्स जो है ब्लॉक हो रखी हैं, तो ऐसे रोगों में बहुत कारगारी है हमारा पंचकर्म चिकित्सा। और विशेष तौर पर जो पुराने क्रॉनिक रोग हैं, चाहे वो कमर के दर्द के रोग है, गर्दन का है, जोड़ों का दर्द है, या लोगों को सोराइसिस है, या और स्किन के रोग हैं, या कोई ऐसे रोग जो डीप रूटेड हैं, तो आपसे मेरा निवेदन है कि पंचकर्म के लिए जरूर आप आएं। फरीदाबाद में आप संपर्क कर लें, हमारा जो नंबर आता है, और कम से कम 1 सप्ताह के लिए आप प्रोग्राम जरूर बनाएं। और इसमें जैसे कि आपने माइंड के लिए बात किया, तो माइंड के लिए बहुत सारी अच्छी ट्रीटमेंट्स हैं। सोने से पहले अगर करते हैं पैरों की मालिश तो मिलेंगे ये फायदे। ब्रेक के बाद संजीवनी टिप्स में डॉक्टर साहब से जानेंगे कि कितना फायदेमंद है सोने से पहले पैरों की मालिश करना। साथ ही हेल्थ से जुड़ी अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है तो आप हमारे सेहत के नंबर 0129404004 पर कॉल कर अपना फोन नंबर जल्द से जल्द रजिस्टर करवा सकते हैं। उसके बाद डॉक्टर चौहान के पैनल के डॉक्टर आपको खुद फोन कर आपकी सेहत से जुड़ी परेशानियों को सुलझाएंगे। इसीलिए आप कहीं मत जाइएगा और देखते रहिए अपना मनपसंद हेल्थ शो संजीवनी, ताकि स्वस्थ रहें आप।